कार्टून कहानी नन्ही कार और उड़ता पक्षी। एक शहर में एक नन्ही सी नीली कार रहती थी। वह सड़क पर तो तेज चलती थी, लेकिन उसके दिल में एक ख्वाहिश थी, काश मैं भी उड़ सकती। एक दिन उसकी दोस्ती एक नन्हे से पक्षी से हो गई। पक्षी ने कहा, हर किसी की अपनी ताकत होती है। अचानक सड़क पर ट्रैफिक जाम हो गया। नन्ही कार ने होशियारी से सभी गाड़ियों को सही रास्ता दिखाया। पक्षी ने ऊपर से मदद की और सबको सावधान किया। मिलकर दोनों ने सभी को मुश्किल से बाहर निकाल लिया। कार मुस्कुराई और बोली, मुझे उड़ने की जरूरत नहीं, मैं जैसी हूं वही खास हूं। सीख, अपनी काबिलियत पर भरोसा रखो।